हे वेलकम व्यूअर्स, माय नेम इज फार्मा बॉय और मैं एक फार्मासिस्ट हूँ। आज बात करेंगे गल्फाड्रिल कफ सिरप के बारे में। तो ये जो सिरप है वो एक कफ एक्सपेक्टोरेंट है। इसका मतलब ये है कि हमारे जो सांस की हमारी जो नली है, देन हमारे जो लंग्स वगैरह है, तो वहां पर जब खांसी के टाइम पीरियड में या फिर एलर्जी में कफ जमा हो जाता है तो उसे बाहर निकालने के लिए, खांसी के लिए ये एक अच्छा सिरप है जो कि यूज में आता है।